मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में जहरीली खांसी की दवा पीने से 11 बच्चों की मौत हो गई है। डॉक्टर प्रवीण सोनी, जिसने यह दवा लिखी थी, को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जांच में सामने आया है कि कोल्ड्रिफ कफ सिरप में जहरीला केमिकल डाइथिलीन ग्लाइकोल मिला था। सरकार ने सिरप पर बैन लगा दिया है और कंपनी के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है, दोषियों को किसी भी हाल में बख्शा नहीं जाएगा।